दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे ऐप के बारे में बताऊंगा जिसकी हेल्प से आप एक क्लिक में अपनी किसी भी वीडियो या शॉर्ट का बैकग्राउंड नॉइज रिमूव कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से YouTube क्रिएट ऐप को डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद इसको ओपन करेंगे। इसके बाद प्लस आइकन पर क्लिक करके अपनी गैलरी से वीडियो को अपलोड कर लेंगे। इसके बाद जो वीडियो आपने सिलेक्ट करी है उस पर आप टैप करेंगे और इसके बाद इंपोर्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप नीचे की ओर देखेंगे तो आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको सिंपली ऑडियो क्लीनअप पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये आपको ऑटोमेटिकली जो भी बैकग्राउंड नॉइज होगा वो आपको रिमूव कर देगा। इसके बाद आप एक्सपोर्ट पर क्लिक करके अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेंगे। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।